हेलो गाइस, कैसे हो आप सब। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल सोलर माइनर। आज के इस वीडियो में हम बनाने वाले हैं एक न्यू माइनिंग रिग। तो सबसे पहले पार्ट्स देख लेते हैं कि हम इस माइनिंग रिग में कौन से पार्ट्स यूज़ करने वाले हैं। बिल्ड करने से पहले मैं आपको बता दूं, जो ये मैं माइनिंग रिग बना रहा हूँ ये एक सब्सक्राइबर का ऑर्डर है, उनके लिए बना रहा हूँ। ये मेरे लिए नहीं है, उनका ऑर्डर था तो उनको मैं ये प्री बिल्ड करके दे रहा हूँ। तो ये पूरी रिग का जो कॉस्ट बैठा है वो बैठा है अराउंड 3,30,000। जो कार्ड हम लोग इसमें यूज़ कर रहे हैं वो है जोटेक के 3070, जिनका प्राइस है 95,000 रुपीज़। इसके पहले जो मैंने बिल्ड किया था, जो 10 लाख रुपीज़ वाली बिल्ड की थी, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो मैं यहाँ आई बटन में वो लिंक कर दूंगा, वो देख सकते हैं। उस बिल्ड में जो कार्ड यूज़ किया था उसका प्राइस था 92,000 रुपीज़। लेकिन आज जो मैं ये बिल्ड कर रहा हूँ, आज जो डेट है 26 अप्रैल, इन कार्ड्स का प्राइस 95,000 रुपीज़ पर कार्ड है। कार्ड्स के प्राइस दिन ब दिन बढ़ते ही जा रहे हैं और ये कब तक बढ़ेंगे, अगर मेरे हिसाब से पूछो तो कम तो नहीं होंगे, शायद और भी यहाँ से और भी बढ़ेंगे ही। कम होने का चांस तो मुझे आगे के 2 महीने और नहीं दिखता है। पर ये कार्ड जो है वो 95,000 रुपीज़ का एक कार्ड है। तो जो टोटल कार्ड्स की वैल्यू हुई वो है 2,85,000 एंड बाकी रेस्ट ऑफ द कंपोनेंट्स के चार्ज हैं। जो नेक्स्ट कंपोनेंट हम लोग यूज़ करने वाले हैं वो है ASRock का B450 Pro 4। इसमें 6 ग्राफिक कार्ड्स लग सकते हैं विथ राइजर्स। तो जो राइजर्स हम लोग इसमें यूज़ कर रहे हैं वो है वर्जन 009S एंड द पावर सप्लाई वी आर यूजिंग इज 750 वॉट का पावर सप्लाई फ्रॉम गीगाबाइट एंड द प्रोसेसर वी आर यूजिंग इज Ryzen 5 1400। तो रिग बिल्ड शुरू करने से पहले अगर आपको अभी इंटरेस्ट माइनिंग और माइनिंग रिलेटेड कंटेंट में है तो प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा और इस वीडियो को एक लाइक दीजिएगा। तो चलिए सबसे पहले शुरू कर देते हैं इन सब चीज़ों का अनबॉक्स और फिर करते हैं रिग बिल्ड शुरू। तो हम अभी आ गए हमारे पीसी स्क्रीन्स पे। द रिग इज़ अप एंड रनिंग। मैं अभी आपको वो हाई ओएस पे दिखा रहा हूँ। ये रिग हम लोग ने जो सेटअप किया है वो है हाई ओएस पे। तो यहाँ आप देख सकते हो हाई ओएस पे जो मैंने इस रिग को रखा है, तीनों 3070s दिखा रहे हैं और ये पिछले 24 घंटे से चल रही है। ये जो गैप्स होते हैं ये हाई ओएस का कुछ बग है। इसका मतलब ये नहीं है कि आपकी रिग बंद थी, ये है कि आप ये जो डिप आता है यहाँ मतलब है कि आपकी रिग क्रैश हुई थी या रिस्टार्ट हुई थी। ये जो ब्लैंक गैप रहता है वो हाई ओएस का होता है 90% ऑफ द टाइम। करंटली जो स्पीड आ रही है वो आप देख सकते हो 61.92 और जो ओवरक्लॉक सेटिंग्स रखी है वो मैंने कोर पे -400 एंड मेमोरी पे 2510 और जो पावर लिमिट सबका रखा है वो है 130 वॉट्स। ये रिग जो करंटली पावर पुल कर रही है वो है 390। ये 390 सिर्फ ग्राफिक कार्ड्स के, इसमें मदरबोर्ड और प्रोसेसर का नहीं होता है, तो उसके रफली हम लोग 100 ऐड कर लेते हैं। तो जल्दी से एक रिकैप कर लेते हैं क्या क्या पार्ट्स हम लोग ने यूज़ किए हैं। बाय द वे अगर आपको ये स्प्रेडशीट चाहिए तो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दूँगा, आप वहाँ से ये स्प्रेडशीट देख सकते हैं और यहाँ पर मैंने सारे प्रोडक्ट्स की लिंक दी है, आप वो चेकआउट कर सकते हैं। एक बात मैं बता दूँ, यहाँ पर ये अमेज़ॉन की लिंक है, मैंने सिर्फ रेफरल के लिए दी है कि कौन सा कार्ड मैंने यूज़ किया है। अमेज़ॉन पे ये कार्ड बहुत महंगे मिलते हैं, ये तो ऑफलाइन स्टोर से ख़रीदने पड़ते हैं, तो ही इतना जो अमेज़ॉन का गैप है वो बहुत ज़्यादा होता है। अगर ऑफलाइन स्टोर से ख़रीदते हैं तो ही कम रेट पे मिलते हैं, क्योंकि अमेज़ॉन का खुद का 10 to 15% खुद का ही कट होता है। तो जो ग्राफिक कार्ड्स यूज़ किए हैं वो जोटेक के 3070 और जो मदरबोर्ड यूज़ किया है वो ASRock का B450 Pro 4, इसमें 6 स्लॉट्स है। और जो पावर सप्लाई यूज़ किया है वो है 750 वॉट्स का पावर सप्लाई और जो प्रोसेसर यूज़ किया है वो Ryzen 5 1400, एक 8 GB की DDR4 रैम, एक 16 GB की पेन ड्राइव और 3 राइजर्स और 2 स्प्लिटर्स, वो मैं यहाँ भी मेंशन कर देता हूँ।
तो ये है वो राइजर्स और स्प्लिटर्स जो मैंने इसमें यूज़ किया। अभी स्प्लिटर्स मैंने क्यों यूज़ किया इसके पहले वाले वीडियो में भी मैंने बताया था। जैसे अगर 750 वॉट का जो पावर सप्लाई है उसमें जो स्ट्रैंड्स आती हैं वो 2 ही स्ट्रैंड्स आती हैं, उन दोनों स्ट्रैंड्स में 2 एंड्स होते हैं। लेकिन जो जोटेक का कार्ड है उसमें एक कार्ड में 2 8 पिन्स जाती है। तो इस पावर सप्लाई में जो आती है वो 2 स्ट्रैंड्स और 4 एंड्स, यानी कितने हुए, यानी चारों उस कार्ड्स में लग जाएंगे। पर हमको 3 चलाने हैं, तो एक स्ट्रैंड को इस स्प्लिटर के थ्रू, तो एक स्टैंड में ये 2 स्प्लिटर्स लगा के हम दोनों कार्ड्स उस तरीके से रन कर पा रहे हैं सेम 750 वॉट के पावर सप्लाई से। और जो एक मोस्ट इम्पॉर्टेंट चीज़ हो सकती है एक जो फर्स्ट टाइम बिल्ड कर रहा हो कोई भी माइनिंग रिग, वो है एक ये चीज़। ये एक स्विच है मदरबोर्ड को ऑन करने के लिए। कोई भी कैबिनेट हो उसमें तो बाहर स्विच होता है, आप वो दबाते हो तो ऑन हो जाता है। पर अब हम इसमें ना कैबिनेट लगा रहे हैं ना कोई अलग चीज़ लगा रहे हैं, तो आप इसको ऑन कैसे करोगे? ऐसे तो मदरबोर्ड को डायरेक्ट जंप स्टार्ट किया जा सकता है, जहाँ पर ये वायर जाती है वहाँ पर आप पिन टच करोगे उन दोनों पिन पे तो स्टार्ट किया जा सकता है। पर ये जो एक चीज़ है ये 20 रुपये की चीज़ है, लेकिन अगर आपके पास नहीं है और अगर आपको जंप स्टार्ट करना नहीं आता है तो आपका मदरबोर्ड ऑन नहीं होगा। ये एक स्विच है जो सिर्फ दबाने से मदरबोर्ड ऑन हो जाता है। अगर आपके पास नहीं भी है ये अवेलेबल या कुछ भी, तो आपको मदरबोर्ड जंप स्टार्ट करना पड़ता है, वो एक अलग चीज़ है, वो कभी मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। तो अभी हम वॉट टू माइन पे चल के देख लेते हैं कि स्पीड एंटर करके देख लेते हैं कि कितनी प्रॉफिटेबिलिटी है। वॉट टू माइन पे स्पीड एंटर कर लेते हैं। इस मशीन से कितनी है स्पीड आ रही है 186, और जो पावर पुल कर रहा है वो है 500 वॉट्स। 400 फॉर द कार्ड्स एंड 100 हम एक्स्ट्रा लेके चलते हैं। कैलकुलेट पे हिट करके देखते हैं। तो करंटली ये जो डेली का इथेरियम जनरेट करेगा डिफ़िकल्टी तो आप बहुत ऊपर बढ़ती जा रही है, तो जनरेशन कम होता जा रहा है। तो पिछले लास्ट 24 आवर्स में जो 186 ने जनरेट करके दिया है वो है 0.0063, जो कि डॉलर्स में वैल्यू होती है 17.12 बिफोर इलेक्ट्रिसिटी, और ये जो अमाउंट होता है ये आफ्टर इलेक्ट्रिसिटी होता है, यानी 15.92। तो आज के इथेरियम के रेट के हिसाब से और आज की इथेरियम की डिफ़िकल्टी के हिसाब से जो हमको करंट रेवेन्यू हो रहा है वो है $17। $17 को अगर हम रुपीज़ में कन्वर्ट करके देख लें, 17.12 इंटू 75, 1284 रुपीज़। तो अभी ROI देख लेते हैं कितने टाइम में इस रिग की ROI हो जाएगी जितना हम लोग ने इस पर इन्वेस्ट किया, 3,40,000। इसी स्प्रेडशीट में एक दूसरी स्प्रेडशीट है ROI की। कितनी हैश स्पीड आ रही है हमको इससे 186, और वॉट्स कितने पुल कर रहा है 500। डेली रेवेन्यू कितना आ रहा है इससे 1284 आज के इथेरियम के रेट के हिसाब से, जो कि 28 ऑफ अप्रैल की स्पेलिंग है रॉन्ग। ये जो मंथली रेवेन्यू दे रही है वो 38,520 रुपीज़। जो इसमें इलेक्ट्रिसिटी का कॉस्ट आएगा वो 3,000 से 4,000 के बीच में आएगा, ये रफ एक एस्टिमेट रहता है। एंड इलेक्ट्रिसिटी का कॉस्ट काटने के बाद जो प्रॉफिट हो रहा है वो है 35,640 रुपीज़ आज के इथेरियम रेट और आज की इथेरियम की डिफ़िकल्टी के हिसाब से। इथेरियम का रेट कम होगा, आपका डेली रेवेन्यू कम होगा, मंथली रेवेन्यू कम होगा, इथेरियम की डिफ़िकल्टी भी बढ़ेगी, आपका इथेरियम जनरेशन कम होगा। भले रेट उतना ही हो लेकिन डिफ़िकल्टी बढ़ती जाएगी तो भी जनरेशन कम होगा, वो जनरेशन के सामने आपका वैल्यू कम होगा। अभी इस ROI का फंडा मैं आपको आगे और भी समझाता हूँ, पर पहले ये देख लेते हैं कितना इन्वेस्ट किया हम लोग ने, 3,40,000। तो 10 मंथ्स में अगर यही अमाउंट हमको हर मंथ मिला तो हमारा ROI 10 मंथ्स में हो जाएगा। अभी मैं एक दूसरी बात बता दूँ, जून में EIP 1559 आने वाला है, उसमें हमारा इथेरियम जनरेशन कम होने वाला है। कितना कम होने वाला है पक्का तो नहीं पता, 30 to 50% के बीच में कम होने वाला है। तो 10 महीने तो यही इथेरियम का जनरेशन हो वो फिक्स्ड नहीं है, वो तो कम होने ही वाला है। प्राइस अगर बढ़ा और हमारा इथेरियम जनरेशन कम आने लगा तो हाँ हमको यही हो सकता है। हम एक दूसरा कैलकुलेशन देख लेते हैं। अगर आप यही वॉट टू माइन में इथेरियम पे क्लिक करोगे तो वहाँ पर आप अपने ब्लॉक रिवॉर्ड्स भी खुद चेंज कर सकते हो। सपोज EIP 1559 के बाद ब्लॉक रिवॉर्ड्स कितने होने वाले हैं 2, अभी कितने भी जा सकते हैं जितने भी नेटवर्क फीस पे हो। करंटली जो एवरेज रह रहा है वो 3.16 है। तो उस टाइम पे देख लेते हैं अगर 2 ही रिवॉर्ड रहा, ब्लॉक रिवॉर्ड में 2 ही इथेरियम आए और सेम स्पीड है और सेम डिफ़िकल्टी रहती है जो कि अभी है, तो हम देख लेते हैं कि कितना उस टाइम पे हमको इथेरियम जनरेशन हो सकता है। अगर प्राइस भी यही रहा, डिफ़िकल्टी भी यही रही, लेकिन उसमें ब्लॉक रिवॉर्ड्स कम हो गए। तो कैलकुलेट पे अगर आप क्लिक करोगे तो आप देख सकते हो जो जहाँ $17 हमको पहले मिल रहे थे, जहाँ पर वो था 0.006 समथिंग, वहाँ ये आप देख सकते हो पर डे हमको 0.0042 है, यानी 30 to 40% कम हो गया है। जो कि आप देख सकते हो जो कि पहले $17 था वो अभी $10 हो गया है। पर यहाँ ही अगर हम पुट करके देख लेते कि इथेरियम का प्राइस बढ़ जाता है, जो कि अभी $2,700 है, उसकी जगह वो बढ़ जाता है। तो हम इसको एक बार प्राइस के साथ मल्टीप्लाई करके देख लेते हैं कि इतना, अगर सपोज उस टाइम पे इतना ही हमको
ब्लॉक रिवॉर्ड 2 होने के बाद भी हमको इतना जनरेशन होता है, पर उस टाइम पे प्राइस शायद इथेरियम का $5000 है। तो हम इसको मल्टीप्लाई बाय 5000 करते हैं तो कितना हमको USD में हो रहा है, तब इससे ज़्यादा हो रहा है। लेकिन मैं ये एग्जांपल है $5000, ये हम एक कम भी कर लेते हैं। एक सपोज यही इथेरियम का जनरेशन है जून के बाद भी, ठीक है, 2 ब्लॉक रिवॉर्ड होने के बाद भी यही आपका जनरेशन है, और तब प्राइस बहुत कम हो गया, आज से भी कम हो गया। आज 27 है, तब शायद 1500 ले लेते हैं या 2000 ले लेते हैं, कुछ भी ले लेते हैं, सपोज 1800 ले लेते हैं, तो हमारा प्रॉफिट कितना हो जाएगा, $8 के अराउंड। तो ये सारी चीज़ें भी मैटर करती है यहाँ इस कैलकुलेशन में। जो दिखता है वो क्या दिखता है कि हर मंथ हमको अगर 35,000 रुपीज़ मिलेगा तो हमारा ROI इतने मंथ्स में हो जाएगा। तो गाइस आज की वीडियो के लिए इतना ही। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को एक लाइक देना मत भूलिएगा। और जाने से पहले मैं आपको एक बात बताऊं, मैं अपने चैनल पे गिव अवे करने जा रहा हूं। हमारा चैनल 10,000 सब्सक्राइबर के अबाव क्रॉस कर चुका है। मैंने इस वीडियो में गिव अवे भी अनाउंस किया था कि मैं 10,000 वर्थ ऑफ माइनिंग एक्सेसरीज गिव अवे कर रहा हूँ, जिसमें 6 राइजर्स मैं फर्स्ट विनर को दूंगा, सेकंड विनर को 3 राइजर्स दूंगा, और जो थर्ड विनर होगा उसको मैं ये स्प्लिटर्स मिलेंगे। गिव अवे में एंटर कैसे करना है, आपको इस वीडियो को लाइक करना है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है, और इस वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में लिखना है कि आपको ये वाला वीडियो, जो कि ये वाला वीडियो है 10-10-10 वाला वीडियो, ये वीडियो आपको कैसा लगा। मैं 2 मई को एक लाइव स्ट्रीम के दौरान 3 विनर्स चूज़ करूँगा, जिसमें से मैंने बता दिया तीनों को क्या क्या मिलेगा। फर्स्ट को 6, सेकंड को 3 और थर्ड को ये 6 स्प्लिटर्स। तो लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट करना मत भूलिएगा अगर आपको गिव अवे में पार्टिसिपेट करना है। तो इस वीडियो के लिए इतना ही। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।